फ्रेंड्स, सो आज कुछ होने वाला है स्पेशल, मतलब बहुत अलग होने वाला है। तो अभी हम जा रहे हैं दिल्ली, और दिल्ली में एक है स्पेशल इवेंट। तो आपको हम बीच में चाय पीते हुए बताऊंगा कि स्पेशल इवेंट क्या है। तो अभी तो तैयार होते हैं सब। हाँ भाई लॉन्डो। हाँ भाई हो गया तैयार। अच्छा हो गया भाई, तो चलो मैं भी तैयार होता हूँ फिर। और आगे का ब्लॉग देखिए और लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटा बजा दीजिए और हो जाएगा। अभी पहुंच चुके हैं हम। ये जगह है यहाँ पर, पता नहीं कौन सी जगह है, मेरे को पता नहीं है। ओ भयंकर क्या भगाई है भाई। अरे 100 किलोमीटर बचे हैं दिल्ली। हम 6:30 चले थे और अभी हो गए हैं 8:30, मतलब 2 घंटे में 200 किलोमीटर। तो सो गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि हम गाजियाबाद इंदिरापुरम क्यों जा रहे हैं। हम जा रहे हैं, वहाँ पे है कौथिक है, 9 दिन का कौथिक होता है। उसमें से एक दिन होता है अवार्ड शो। अवार्ड शो में हम हमारे बेस्ट डायरेक्शन और बेस्ट डीओपी के लिए नॉमिनेट हो रही है टीम टॉर्नेडो। तो थैंक यू उसके लिए। हेलो एवरीवन, हम पहुंच चुके हैं गाजियाबाद। आज महाकौतिक में हम जा रहे हैं। 4 बजे से हमारा इवेंट है, तो हमें थोड़ी लेट हो चुकी है और अब हम सब के सब रेडी हो गए हैं वहाँ जाने के लिए। बहुत मजा आएगा। वहाँ पे काफी स्टॉल लगी हुई हैं और शो हो रहा है, वहाँ पे शोज हो रहे हैं काफी, और बहुत चीजें हैं जो अभी वहाँ पे जाके हम आपको दिखाएंगे। बहुत ठंड हो रही है तो हमें चाय पीने की जरूरत है। के बाद पहाड़ी मैशअप नहीं करोगे? मैं पहाड़ी मैशअप करूंगा। शूट करेगा। हम पहाड़ी मैशअप नहीं करते, हम मैशअप तो छोड़ो, हम रैप करना चाहते हैं। और लाइन Congratulations Team Tornado. How's your feelings, guys? कैसा लग रहा है? मस्त लग रहा है मुझे, और बहुत नर्वस थे हम कि हमको मतलब इतने सब वीडियो थी, सारी खतरनाक थी। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा जितनी भी हमको सब थी, और थैंक यू आप लोगों ने हमें चूज किया उसमें से। तो इस साल भी हम बहुत सारी ऐसी वीडियोस लाएंगे जो आप सबको पसंद आने वाली है। थैंक यू सो मच। गॉड ब्लेस यू गाइस। थैंक यू सो मच। खुशी आप लोगों को एक बार जोरदार तालियों से बताएंगे और खिला के बताएंगे। हिट इट। थोड़ा ट्रॉफी लेते हुए पिक्चर तो बनता है बाबा, क्या बात है। ये जो लड़के हैं बहुत अच्छा इनका प्रेजेंटेशन है। एक बार पुनः एक बार हार्दिक बधाई आप लोगों को, बहुत बढ़िया। जय पहाड़ी, जय उत्तराखंड, जय उत्तराखंड, जय उत्तराखंड। दीपक भैया here with the team tornado. So ये एक तरह से हमारा आना सफल कर दिया भाइयों ने हमारे यहाँ पे। थैंक यू भैया, थैंक यू सो मच। थैंक बस आप लोगों का प्यार है। बिल्कुल, और ये सपोर्ट कीजिएगा, पूरा पूरा सपोर्ट चाहिए भाइयों का, पूरा सपोर्ट चाहिए। मुझे आई नचड़ा का खातिर यू गाड़ू बढ़ाई, दिग्गज आप दिग्गज हम, कैमरा का पिछले जो मोहित गुस्साई, देहरादून को नौलू करू बवाल, सबका हो या ची हाल बेहाल, रिश्तेदार भी बोलना ची क्या ची विचार तेरा लंबा चे बाल, क्या करनो आज हाल इकलौ तुझे घर को सचिन चिन्नो दगड़िया भी
बोलदा कब लालू तू बो चल तू पौड़ी हिट मेरा गाँव स्टेज को नाम चिल्लेसी रा मराठी बुटामची आई नचड़ा का खातिर यू गाड़ू बनाई दिग्गज आप दिग्गज हम कैमरा का पिछण्याची मोहित गुस्साई देहरादून को नॉनू करनू बबाल सब का हूँ याची हाल बेहाल रिश्तेदार में बोलनाची क्याची विचार त्यारा लंबाची बाल क्या करनू आजकाल एक लो तुझो घर को सचिन चुनो दगड़िया भी बोलदा कब लालू तू बो चल तू बॉडी हिट मेरा गाँव स्टेज को नाम चिल्लेंसी रॉ और तू हमारे रीत मा पहाड़ी भी नचना चाह हमारा गीत मा दिल से साफ जमीन से जुड़ा रुका रुका अब नाचा तुम बीट मा अवार्ड मिला है उसके लिए थैंक यू सो मच और बहुत खुशी हुई है बहुत खुशी हुई boys, what's going on and congratulations. 2019 को विदाई करेंगे हम आधे घंटे और बढ़ाएंगे आप लोगों के लिए आधा घंटा अब हम हैं आज के प्रोग्राम के होस्ट के साथ हमारे हेलो आपके सामने आज मैं हूँ पहाड़ी सेंटा के रूप में और बहुत खुशी की बात है कि आज हमारे बहुत सारे आर्टिस्ट को एक अवार्ड मिला है और ये कूल टी शर्ट खरीदिए टर्स लाइफस्टाइल से स्वेट शर्ट आई है बहुत प्यारी है चेक करिए guts.in और इस अवार्ड के लिए शुभकामनाओं में सारी कमेंट्स सारी शुभकामनाएं इसकी सबसे बेहतरीन कमेंट आएगा ना बहुत अच्छी विश लिखेगा टॉर्नेडो के लिए टी शर्ट मिलेगी एक फ्री भी खुशी भाई खुशी कुल्ला करता थैंक यू सो मच गाइस आज बहुत मजा आया बहुत डांस किया बहुत एंजॉय किया बहुत लोगों से मिले और सच में बहुत प्यार दिया यहाँ के लोगों ने और थैंक यू टू महाकौतिक इंदिरापुरम जिन्होंने हमें इनवाइट किया यहाँ पे और इतना प्यार दिया और अवार्ड जीत चुकी है टीम टोरंटो बेस्ट डायरेक्शन का तो थैंक यू टू ऑल ऑफ यू थैंक यू आप सबके प्यार के लिए और ये अवार्ड जो हमें मिला है वो मेरी भगानी के लिए मिला है सॉन्ग के लिए मिला है तो मिलते हैं और लव यू एंड कीप शेयरिंग